है विच यू ट्रूली आर दैट इज योर सोल्स बिकॉज दैट वर ऑलवेज अलाइव एंड दैट स्टेज ऑलवेज अलाइव इवन इफ यू डाय. कुरान पाक बता रहा है कि दुनिया में जितने लोग पैदा हो रहे थे सबको एक ही दफा उनकी सोल को क्रिएट कर दिया गया हुआ है. इसका मतलब एक बच्चा जो भी पैदा नहीं हुआ जिसने 100 साल बाद भी पैदा उसकी सोल भी पैदा हो चुकी है. उसको सिर्फ जिस्म दिया जाएगा. वो जिस्म उसकी हकीकत नहीं है क्योंकि वो कवर में आ जाएगी. वो कपड़े हैं निकाल के आपने डम कर दिए और जो असल था रूह निकल गई थी वो थे जिस्म था. जो अल्लाह को भूल गए और जो अल्लाह को भूल गए अल्लाह ने उनको उनकी रूहों को गिरा दिया. और ये है हमारे मुआशरे का अक्स कि जिसके पीछे आप भाग रहे हैं वो हकीकत है ही नहीं. और जो हकीकत है दुनिया आपने अल्लाह से रिश्ता तोड़ा आपने अपनी सोल को तोड़ दिया उसको छोड़ दिया और यही उसकी सर्टिफिकेशन है कि अल्लाह कहता है मैं खुद उनको उनकी रूहों को भरा दूंगा जो कि उनकी ट्रू सेविंग है जो कि उनकी ट्रू रियलिटी है. सो बेसिकली ये दैट्स अकॉर्डिंग टू कुरान दिस कंप्लीट आवर फोर डायमेंशन एंड दैट्स हाउ इट रिलेट्स विद द थ्योरी ऑफ अब्राहम मस्लम. Now, if you start analyzing all those things which we have written on the top, so आपको नजर आता है कि इसमें physical needs भी हैं, इसमें emotional needs भी हैं, और इसमें intellectual needs भी पूरी हो रही है. और अगर एक चीज नहीं पूरी हो रही तो वो आपकी spiritual needs पूरी नहीं हो रही. And that is why when people clapping on me, if my motivation is based on anything which is not in my control. So then there is a limit. If my motivation is based on my wife loving me, then again I have no control over it. But if my motivation is coming from inside me, and that is the principle of Quran, and that is exactly what Islam has asked us to do. And that is the major difference between this society and the society of the West and America. You see so many people there who are better than us in almost all of these three things. Society, आप और भी लोगों को analyze करना शुरू करते हैं. They are well mannered, well cultured, well behaved, soft spoken. They will never like to bulldoze on the life of their kids. बच्चों को भी है इंसान कहने का मैं कहने do that. फिर प्यार से बात करते हैं. टीवी में आप देख रहे हैं हाय हनी हाय सनी बड़े प्यार से दूसरे को बुलाते हैं लेकिन they do it to get something as a result. Conditional. That is conditional. And the moment you put a condition there, it means that the moment my wife abuses me, I will abuse back. Because then there is no external motivation left for me to continue doing and treating her well. कि मेरे बच्चे ने आई एम नाइस टू माई चाइल्ड बिकॉज ही इज नाइस टू मी. जिसने उसने कहा बाप आई डोंट नो हु यू आर और ही बिकम डिफिकल्ट आई थ्रो हिम आउट. तो ऐसे मुआशरों की ये लिमिटेशंस हैं. हमारा मुआशरा कहता है इफ माई सन इज नॉट डूइंग व्हाट ही वाज सपोज्ड टू बी डूइंग ही हैज टू गो इन हिज ओन ग्रेव. I am not going to be called by Allah how good or bad my son was, how good or bad my wife was. So my relationship with that outer world is not based on the treatment of outer world, of behavior of the outer world
to me. It is based on some other powers. क्योंकि मुझे नहीं याद है, I'm not good to you because you are good to me. I'm good to you because that is how I'm supposed to be. And even if you don't reward me, I'm going to get my reward, and I'm very clear on that. So nobody can demotivate me because I know why I'm doing whatever I'm doing. It is a belief. Until unless we change the belief first, the behavior will never ever change. And that is where the limitation of psychology starts. Because the moment you want to get into the belief system, you have to bring the religion in, and the best will never like to do that because they have taken 200 years to take away that religion out of the system. How can they bring it back in now? If this society, यहां तक तो पहुंच गए हैं हम ना चाहते हुए, ताकि अपने सर्व पल की बेहेवियर को डायरेक्ट चेंज कर लें डंडे के जोर पे या लालच के जोर पे. नहीं सस्टेन चेंज आगे टाइम स्टार्ट लुकिंग इन टू एटीट्यूड. जब के ऊपर कीड़ा लगा हुआ है, कीड़े की वजह नीचे जड़ में है, आप ऊपर स्प्रे कर रहे हैं, हाउ लॉन्ग दैट दैट गोना लास्ट? आप पत्ते काट दें, दोबारा पत्ते आएंगे, फिर कीड़ा लगेगा, क्योंकि कीड़ा तो जड़ में है. एक बच्चा बाहर थूकता है, पान फेंकता है, कूड़ा फेंकता है, इसके पीछे एक फंडामेंटल बिलीफ है उसका, आइदर कॉन्शियस चॉइस और कमिंग फ्रॉम अनकॉन्शियस सिलेक्शन. ही हैज लर्न्ड दैट बिलीफ, दैट इज व्हाई ही इज डूइंग दैट. आप बाप से हमने आपको करते हैं, देर इज अ बिलीफ विच इज स्पोर्टिंग दैट बिहेवियर एंड द बिलीफ विच यू हैव मेबी पिक्ड अप फ्रॉम दिस डिश और केवल वॉचिंग स्टार वर्ल्ड वेयर इन द फ्रेंड्स दे आर यू नो टॉकिंग और दे आर चैलेंजिंग द बेसिक बिलीफ और द बेसिक अथॉरिटी ऑफ देयर पेरेंट्स, बट यू हैव लर्न्ड इट, मेबी यू आर नॉट इवन अवेयर. Psychology says, just like a computer, you are not capable of doing something unless it exists somewhere in your subconscious. And they have done hundreds and hundreds of research studies to support it. For example, if a child is abusive, it is a learned behavior. तो वो बच्चा के बाद 10 साल के बाद वहां से उठा के सोसाइटी में लाते हैं, वो गाली उसने सुनी ही नहीं हुई तो उसको गाली आती ही नहीं. इसका मतलब ये हुआ दैट वाज अ लर्न बिहेवियर, एंड लकीली समथिंग विच यू कैन लर्न यू कैन आल्सो अनलर्न. आपने एक बिहेवियर का, आपने थप्पड़ किसी ने मारा, आपने खुद खेल के थप्पड़ मारा, नो आई एम सॉरी, you are not supposed to be doing because you are not pre-programmed by Allah Subhanahu wa Taala. Ek janwar is pre-programmed, he knows how to defend himself, but and that is why he is holding me accountable for everything I am doing. If it was beyond my control, then absolutely nothing I could be held accountable for, but it is mera pyar hai. तो अगर मैंने किसी को थप्पड़ का जवाब थप्पड़ से बात देते हुए देखा ही नहीं है तो मैं थप्पड़ मेरा हाथ उठ ही नहीं सकता. बिलीव इट इज नॉट सेफ टू टॉक अबाउट बिलीव बिकॉज मोमेंट यू टच द बिलीव दैट मींस दैट यू आर बेसिकली हिटिंग ब्रो ऑफ दैट एंड यू आर वांटिंग इनवाइटिंग टॉवर बिकॉज इट इज आंसर विल कम फ्रॉम रिलीजन. बीहिंग है पर ट्रीटमेंट देख लें, क्यों ट्रीटमेंट था, बिलीव क्या है, बिलीव आपको कैसे चाहेंगी का बिलीव तो पता है कि हवा ने आदम अलैहिस्सलाम को निकलवाया जन्नत से. यू विल फाइंड द रीजन फॉर एवरी बिलीफ इनका, कहां से इसकी हिस्ट्री क्या है. सर कहा बिकॉज वो का मतलब है ग्रीफ सॉरो, बिकॉज वुमेन बिकेम अ ग्रीफ एंड अ सॉरो फॉर अ मैन बिकॉज ही वाज अ पर्सन जिसने आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से निकलवाया, इसलिए ये ग्रीफ है, इसलिए इसको और अब ये बिलीव है उनका. दैट इज व्हाई दे हैव डन दोस थिंग्स टू देयर वाइफ व्हिच दे डू एंड दैट इज व्हाई दे आर नॉट वांटिंग टू शेयर देयर पर्सनल अनप्रॉफिटेबल विद देयर वाइफ. ये तो मुसीबत है.